हमको लगा डेट लगाया था आपको ना। रिटर्न नहीं है वो तो क्या कहते हैं रिप्लेस है। रिटर्न नहीं, जैसे स्टिकर लगता है ना, कल आपको पार्सल आया होगा, वो लड़का नहीं किया है। वही बात हम बता रहे हैं, कल दिन भर हमको परेशान किया होगा। ऐसा हम लोग नहीं आएगा तो हम आपको खुद बोलेंगे सर, हमको तुमसे नहीं होता है। यही है ना सर? पूरा खोल दे। हाँ खोलिए। आजकल साबुनों और नहाने लगा है सब में। ना ना सर, ऐसा सील पैक है। नहीं वो आपका गलती नहीं, क्या था, आपका गलती नहीं कर रहा है, डिलीवरी बॉय में ही कुछ कंपनी का बोल रहे हैं। कंपनी नहीं करता है, डिलीवरी बॉय में ही ऐसा कोई लड़का लोग होता है, समझे? ऐसा नहीं है। आप ये अपना धंधा खोलिएगा। है डिलीवरी करवे करता है, पहले पोस्ट ऑफिस में होता था, हम तो पार्सल को बराबर वजन करके हम तो खुद मोबाइल बोल रहे निकाल के हैं। ऐसा नहीं है कि देखिए पाँचों होंगे, पाँचों भी बराबर नहीं है। सही बात है। हो सकता है वैसा नहीं है तो वो लोग लड़का लोग रहा होगा। हम लोग तो यही चाहते हैं कि मजदूरी करके कुछ खा लें। मतलब दोबारा गया इसे स्टिकर सटवा दिया ना, वहाँ पर सब डेट लगता है, वहाँ पर रिकॉर्ड चेक करेगा आप, हम बात किए कि नहीं किए, क्या बात किए नहीं। जैसा इतना गुस्सा में बात कर रहे थे ना, वो भी हम लोग रिकॉर्ड सुनेंगे। मेन बात है कल से परेशान की कर रखा है। ठीक है ठीक है वो सब। चार्जर बस देख लीजिए, फ़ोन तो है ही, फ़ोन निकाल के भी देख लीजिए एक बार। उसका सिम नहीं दिए, लेके चल जाइए ना ना सिम लीजिए ना। पिन लाए हैं निकालने के लिए, इसमें होगा इजेक्टर। अच्छा पहले इनको चेक करने दीजिए। बेटा नहीं मारेगा, सब कर लीजिए। चार्जर है ना, चार्जर देखिए तो चार्जर है ना। चार्जर भी होगा सर, जो होगा आपके सामने में ना खोल रहे हैं। सिस्टम में नहीं दिया होगा तो हम क्या कर सकते हैं? आपका केबल सब चीज़ है। पिन दिया हुआ है इसमें। चलिए डन, फ़ोन भी चालू।